हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। मानसून शुरू हो चुका है, हर जगह मानसून आ चुका है और मानसून शुरू होते ही बच्चों में सर्दी जुकाम खांसी का समस्या हो जाता है। तो यहाँ पे मैं बहुत ही अच्छा एक आपको घरेलू इलाज बता रही हूँ जिससे कि अपने बच्चों को स्वस्थ रख सकते हो और आप डेली यूज़ कर सकते हो। आपने देखा मैंने 500 ml दूध रख दिया है उबलने के लिए, आप चाहे ज़्यादा भी ले सकते हैं। और उसके बाद में यहाँ पे मैंने कुछ ड्राई नट्स ले लिए हैं जिसमें मैंने लिए हैं बादाम, छुहारे और किशमिश। और यहाँ पे आप देख सकते हो जो छुहारे हैं उसके इस तरीके से बीज निकालने होते हैं। आप उसको कूट के निकालेंगे ना तो अच्छे से बीज निकल जाएंगे। कट करके निकालोगे तो कई बार हाथ में चाकू लगने का डर रहता है और थोड़ा हार्ड होता है ना जो छुहारे होते हैं, तो इसीलिए उसे इस तरीके से कूट लीजिए, उसके बाद में बीज निकालिए या चाहे तो आप मिक्सी में डाल लीजिए या फिर इसको कट कर लीजिए। लेकिन कूट के और बीज निकालने के बाद में ही आप इसका जो भी करें, मतलब बारीक करना है। तो छुहारे का बीज मैंने निकाल के रख लिया प्लेट में और यहाँ पे मैंने खलबट्टे में डाल दिया है बादाम, एक मुट्ठी जैसा बादाम मैंने लिया है। आप चाहें तो जो ड्राई नट्स है उसे कम भी कर सकते हैं या फिर आप बढ़ा भी सकते हैं। तो इस तरीके से पाउडर मैंने बना लिया है। आप चाहें तो मिक्सी के जार में डाल के पाउडर बना सकते हैं, पर कई बार क्या होता है कि हम डायरेक्ट जो ड्राई नट्स है उसको डालते हैं ना तो ब्लेड टूटने का डर रहता है। मेरा एक बार ऐसा हो चुका है कि मैंने जो छुहारे हैं और बादाम है उसको पीसने की कोशिश करी थी तो मेरा मिक्सी का जार का ब्लेड टूट गया था। तो अगर आपको मतलब मिक्सी के जार में डाल के भी अगर पीसना हो ना तो इस तरीके से छोटे छोटे टुकड़े कर लीजिएगा, उसके बाद में ही डाल के उसको पीस लीजिएगा, पाउडर बना लीजिएगा। तो यहाँ पे देखिए मैंने किशमिश को कट कर लिया है। पूरा पूरा किशमिश मैं नहीं डाल रही हूँ, कट करके डालूँगी। और जो छुहारे हैं उसे भी मैं कट कर लूँगी और उसके बाद में फिर हम दूध में ऐड करेंगे और उसके बाद पकाएंगे। ये दूध जो है आप डेली रात को अपने बच्चों को सोते समय दे सकते हो जिससे कि वो स्वस्थ भी रहेंगे, उनका इम्यूनिटी पावर भी बूस्ट होगा। किशमिश को मैंने कट कर लिया है, अब मैं यहाँ पे छुहारे कट कर रही हूँ। इसको कूट लिया है तो बहुत आसानी से कट हो जाता है। अगर बिना कूटे आप इसे बीज निकालेंगे या फिर कट करने की कोशिश करेंगे तो आपको ज़्यादा टाइम भी लग जाएगा और हाथ में चाकू लगने का भी डर रहता है। तो इस तरीके से कूट के ही और उसके बाद में आप कट कर लें या फिर मिक्सी के जार में डाल के इसको थोड़ा सा दरदरा पाउडर बना लें। मर्जी आपकी है, जैसे भी आपको सहूलियत लगे उस तरीके से आप कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने छुहारे को भी कट करके तैयार कर लिया है और उसके बाद में सारी ही चीज़ों को हम उबलते हुए दूध में डाल देंगे और 10 मिनट के लिए इसे और हम पका लेंगे। मतलब जितना दूध हमने डाला है ना उसका आधा हो जाना चाहिए और उसके बाद में फिर हम बाकी की चीज़ें भी इसमें ऐड कर देंगे। अब यहाँ पे देखिए सारी चीज़ें अगर आपके घर में नहीं हैं, मतलब जैसे जो ड्राई नट्स मैंने यूज़ किए हैं, अगर सारे ही ड्राई नट्स आपके घर में नहीं हैं, कई बार ऐसा होता है कि हमारे घर में हमेशा हर चीज़ें अवेलेबल नहीं होती हैं, तो फिर आप इसे सिर्फ छुहारे से भी बना सकते हैं। इस दूध को छुहारे और जो चीज़ें मैंने अभी ऐड करी है, मतलब हल्दी मैंने ऐड की है, हल्दी का पाउडर मैंने यूज़ किया है। अगर आपके पास कच्ची हल्दी हो तो दी बेस्ट है, वो बहुत ही ज़्यादा कारगर रहता है, बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद रहता है। अगर नहीं है तो पाउडर भी आप डाल सकते हो। और उसके बाद में 10 मिनट के लिए हमें पका लेना है सारी चीज़ों डाल के और उसके बाद में 10 मिनट के लिए पकाना है। और देखें यहाँ पे आधा दूध बच गया है, उबालते उबालते आधा बच जाए उसके बाद में आप गैस की फ्लेम कर दीजिए बंद। और उसके बाद में आप अपने बच्चे को इस दूध को जब सर्व करें ना तो थोड़ा सा गुनगुना होना चाहिए, एकदम ठंडा करके आपको नहीं सर्व करना है, मतलब थोड़ा सा गुनगुना रहेगा उसके बाद में आप सर्व करें। और बड़ों को अगर दे रहे हैं तो बिना छाने आप इसे लीजिए। आप जो ड्राई नट्स है उसे मतलब च्यू करते जाइए, खाते जाइए और दूध पीते जाइए। पर बच्चों को अगर देना है तो इस तरीके से छान के देना पड़ता है। मेरा बच्चा ड्राई नट्स वगैरह नहीं खाता है तो मुझे छान के देना पड़ता है, तो इसी तरीके से मैं छान के उसे दे दूँगी। मेरा बच्चा 9 साल का है तो इसीलिए मुझे छान के देना पड़ रहा है। अगर आप बड़ों के लिए दूध बना रहे हो तो फिर छानने की ज़रूरत नहीं है, आप उसे चबाते जाइए और दूध को पीते जाइए। और उसके बाद में 2 दिन तक आप करके देखिए। अगर आपको सर्दी जुकाम है ना तो 2 दिन ये दूध रात को लेके देखिए, दिन में नहीं लेना है, रात को सोते वक्त लेना है। और हल्दी वाला दूध तो वैसे भी हमारे शरीर के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है, पूरे शरीर को अंदर से हील करता है। यहाँ पे मैंने छान लिया है दूध को और इसमें मैं डाल दूँगी गुड़। चीनी का यूज़ आपको नहीं करना है। अगर मीठेपन के लिए थोड़ा सा कुछ चाहिए तो आप गुड़ डाल सकते हो और उसके बाद में सर्व कर सकते हो।